इस वीडियो में बात करने वाले हैं मोबाइल फ़ोन साउंड प्रॉब्लम के ऊपर। अगर आपका साउंड वर्क नहीं कर रहा है, साउंड से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो इस वीडियो में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताऊंगा 100%। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए हुए। दोस्तों, आपको सबसे पहले मैं एक नॉर्मल ट्रिक बता देता हूँ। इसमें बहुत सारे लोग को ये ट्रिक पता ही होगा। गैस, जहाँ से आप नेट वगैरह डाटा वगैरह ऑन करते हो, वहाँ पर एक साइलेंट का ऑप्शन देखने को मिलता होगा या फिर वाइब्रेशन का। तो आपको यहाँ देख सकते हो जैसे कि साइलेंट मोड दिख रहा है। इस टाइप से आपको ये जो आइकन दिख रहा है साइलेंट मोड का तो नहीं दिख रहा है। तो गैस एक बार उस पर क्लिक करके रिंग वाला मोड कर देना, जिससे आपका साइलेंट मोड हट जाएगा और आपका आवाज़ वगैरह आने लगेगा। ये तो हो गया नॉर्मल ट्रिक, बहुत सारे लोगों को ये ट्रिक पता ही होगा। बट सबसे पहले मैं आपको सेटिंग ओपन करके दिखा देता हूँ, सेटिंग में क्या क्या करना होगा। सेटिंग से मैं सही करके बताने वाला हूँ। आप भी अपने मोबाइल फोन का सेटिंग ओपन कर लीजिएगा। देखो यार, यहाँ पे मैं सेटिंग ओपन कर लिया हूँ। देन आप भी अपने मोबाइल फोन का सेटिंग ओपन कर लेना। आपका कोई भी कंपनी का फोन हो, ये ट्रिक 100% वर्क करेगा। देखिएगा, आपको एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन कहीं ना कहीं देखने के लिए मिल जाएगा, ऊपर नीचे कहीं मिल जाए तो इजीली उस पर क्लिक करना है। देन जैसे आप साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करते हो दोस्तों, तो आपको ये जो दिख रहा है रिंग वाला और मीडिया वाला ऑप्शन, ये सारे को फुल रखना है। इन दोनों या फिर इन तीनों को आपको मतलब कि फुल रखना है। ये अगर आपका डाउन है, पूरा कम है, तो इसका मतलब है कि गैस आपकी सेटिंग से ही छेड़छाड़ हुआ था और तभी आपका ये प्रॉब्लम आ गया है और यहाँ पे गैस आपका साउंड वर्क नहीं कर रहा था। तो एक बार ये भी चेक कर लेना। देन इसको चेक कर लेने के बाद गैस ऊपर में एक साइलेंट मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आपका ये ऑन है कुछ इस टाइप से, तो आपको इसको ऑफ कर देना है, क्योंकि गैस ऑन होने के कारण आपका फ़ोन साइलेंट मोड में चले जाता है, तो तभी उसके कारण भी आवाज़ नहीं आता है और आपका साउंड वर्क नहीं करता है। और लास्ट में बता दूं गैस, ये जो सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, इन सारे ऑप्शन को ऑन रखना है। इससे जब भी आप मोबाइल को टैप करोगे वो भी साउंड बजेगा, रिंग आएगा वो भी साउंड बजेगा, मोबाइल लॉक होगा उसका भी साउंड बजेगा। देन इन सब से ये ट्रिक होता है, तो आप इसको ऑन कर देना। और गैस, ये सब कर लेने के बाद भी अगर आपका साउंड वर्क नहीं कर पाता है, आपको हेडफोन की मदद से आपका ये भी टेस्ट कर सकते हो कि आपका साउंड तो खराब नहीं हो चुका है। आपको अपना मोबाइल फोन में हेडफोन जैक लगाना है। देन गैस, आप कोई भी सॉन्ग प्ले करके अपने हेडफोन में सुन सकते हो। अगर आपका हेडफोन में आवाज़ आ रहा है, तो इसका मतलब है कि गैस हो सकता है कि गैस आपका मोबाइल फोन का साउंड खराब हो चुका हो। तो गैस, जिस टाइम में आप म्यूजिक बजाते हो उसी टाइम में अपना हेडफोन जैक खोलना, उसी टाइम करंट, और तभी आपका साउंड बजने लगता है। तो हो सकता है कि साउंड हेडफोन लग गया होगा और तभी वो हट जाता है। इसी कारण से भी आप हेडफोन लगा के भी एक बार चेक कर सकते हो और आपका सही हो जाएगा। और दोस्तों, ये सब कर लेने के बाद आपका ठीक नहीं होता है तो आप एक बार सर्विस सेंटर विजिट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं।